में बुलेटिन की शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश के खबर के साथ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बीजेपी नेता प्रत्युष मणि त्रिपाठी की हत्या के बाद उनके परिवार को 10 लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया है। साथ ही दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश भी दिए हैं। बता दें कि लखनऊ में देर रात बेखौफ हमलावरों ने बीजेपी नेता को चाकू से गोद दिया, जिसके बाद वहां मौजूद लोग घायल नेता को ट्रॉमा सेंटर ले गए, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने इस हत्याकांड में 2 नामजद अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है और बाकी फरार आरोपियों की तलाश लगातार जारी है। वहीं उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नाईक ने बुलंदशहर हिंसा को निंदनीय बताया है। उन्होंने कहा कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने कार्रवाई के आदेश जारी कर दिए हैं। उम्मीद है कि दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। साथ ही राम नाईक ने कहा है कि कारण कुछ भी हो, लेकिन ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए। और अब बात करते हैं राजस्थान की सिरोही जिले के किवरेली रेलवे स्टेशन पर एक अजीबोगरीब घटना देखने को मिली। यहां खड़ी डबल डेकर मालगाड़ी बिना इंजन के उल्टी दौड़ पड़ी। जब इसकी जानकारी रेलवे अधिकारियों को मिली तो उन्होंने आनन फानन में डिब्बों की दशा डेडलाइन पर कर दी, जिससे एक बड़ी दुर्घटना होते होते बच गई। बता दें कि ये मालगाड़ी करीब 6 किलोमीटर तक उल्टी दौड़ी है। इस दौरान ट्रैक को भारी नुकसान भी पहुंचा और करीब 2 घंटे तक यातायात बंद रहा। वहीं ऑयल मार्केटिंग कंपनी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन और एसबीआई ने एक नया ऑफर लॉन्च किया है, जहां सस्ते हो रहे पेट्रोल डीजल के बीच कंपनी ने फ्री पेट्रोल का ऑफर निकाला है। बता दें कि आप किसी भी इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप से फ्री पेट्रोल ले सकते हैं और 1-2 लीटर नहीं बल्कि पूरे 5 लीटर पेट्रोल फ्री में मिलेगा। हालांकि ये ऑफर सिर्फ उन ग्राहकों के लिए होगा जो सिर्फ भीम एसबीआई पे के जरिए पेट्रोल का भुगतान करेंगे। और अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में 5 करोड़ के नकली नोटों पर छापा पड़ा है, जिसके बाद एनआईए ने इस पूरे मामले की रिपोर्ट मांगी है। जानकारी के अनुसार ये मामला टेरर फंडिंग से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। नोटों के सैंपल को एनआईए जांच के लिए लैब भेजेगी। वहां उसके कागज की गुणवत्ता और केमिकल का पता लगाया जाएगा। वहीं जांच में आरोपी पति पत्नी की हिस्ट्री के साथ उनका फोटो, जब्त नोटों का सैंपल और सीरियल नंबर मांगा गया है। इन नकली नोटों के संबंध में रिपोर्ट आरबीआई को देनी होगी। और चलिए इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए खबर हिंदुस्तान के साथ। नमस्कार।